एक किसान था और जानते हो उस किसान की खासियत थी कि वो जानवरों की बातों को समझ लेता था, उनकी लैंग्वेज को पहचान लेता था। वो आज शाम को जानवरों के दबड़े में रुक गया उनकी बातें सुनने को, और उसने सुना कि एक बैल दूसरी खच्चर से शिकायत कर रहा था कि मुझे तो मालिक रोज जोतता है, मेरी गर्दन में दर्द हो जाता है, पूरे सुबह से लेके शाम तक मुझे खेतों में हल चलाता है मुझसे, मेरी पीठ में दर्द हो जाता है, मेरी चमड़ी दुखती है, मेरे पांव दुखते हैं, लेकिन खच्चर तुम्हारे तो मजे मजे हैं। तुम्हें तो कालीन से सजाया जाता है, तुम तो सिर्फ मालिक को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के काम आती हो, और जिस दिन मालिक को काम नहीं होता उस दिन तो तुम बड़े आराम से बैठ के हरी हरी घास खाती हो। खच्चर को ये सुनकर अपने मित्र बैल पे बहुत दया आई। उसे लगा क्यों ना इसकी कुछ मदद की जाए। उसने बैल से कहा कि कल सुबह जब मालिक का नौकर तुम्हें लेने आए तो तुम एकदम से जमीन पर गिर जाना और एक्टिंग करना बीमार होने की। ऐसा ही हुआ। अगली दिन नौकर आया, उसने बैल को जैसे लेने लगा, बैल नीचे गिर गया और नौकर मालिक के पास जाकर बोला कि आज बैल बीमार है। फिर क्या था, मालिक ने कहा कि हल तो हर हाल में जोतना ही है, काम तो होना ही है। उसने कहा कि जाओ उस खच्चर को लाओ, उस खच्चर के साथ हल जोतो। पूरा दिन उस खच्चर के साथ मालिक ने हल जोता। शाम को खच्चर की हालत इतनी खराब हो गई, उसके बदन टूट रहा था, उसके गर्दन में दर्द हो रही थी, उसकी चमड़ी उधेड़ चुकी थी, और खच्चर सिर्फ अफसोस कर रहा था कि मैंने ऐसी मूर्खतापूर्ण सलाह अपने दोस्त को क्यों नहीं दी, मित्र को क्यों दी। वो तो अपने मित्र का बोझ हल्का करना पड़ चाहता था, लेकिन उसे क्या पता था कि उसे ही उसके मित्र का पूरा बोझ उठाना पड़ेगा। उसने शाम को बैल से कहा कि आज के बाद मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं करूंगा, और एक बात कान के खोल के सुन लो। मालिक कह रहा था कि कल भी बैल अगर बीमार हुआ तो उसे कसाई खाने भेज देना काटने के लिए। और उसके बाद खच्चर ने बैल से कभी बात नहीं की। इस कहानी से जो दोस्तों हमें सबक मिलता है वो ये सबक मिलता है कि किसी की भी इस तरह से मदद करो ताकि उसका बोझ हमारे कंधों पे ना आए। मैं आपका दोस्त अमित डटवालिया, लाइफ कोच एंड मार्वल टाइल सेलर। आपको कहानी अच्छी लगी हो तो एक बार लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिए, और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू वेरी मच।